स्क्रीन से निकलने की तैयारी में। टॉस को जीता है बरेमान अली स्पोर्ट्स ने और पहले फील्डिंग करने का निर्णय ऑन फील्ड अंपायर अंपायर शकील कोटी, अंपायर गोकुल पाटिल और अंपायर फैज रईस। टीम नमूदार होती हुई एलईडी स्क्रीन से बरेमान अली वन द टॉस एंड दे डिसाइडेड टू द फील्ड फर्स्ट। यू आर वॉचिंग द लास्ट मैच ऑफ मिडनाइट बिटवीन बरेमान अली एंड सोना देवी टेमगर। टुमारो आवर शेड्यूल विल बी बिगिन एट 12 PM पॉइनियर मीट जय भोलेनाथ स्पोर्ट्स सरोली पाड़ा। बिग मैच जय बजरंग कारवली मीट जॉली स्पोर्ट कामतगर। FCC मीट RF 11 RD 11 मीट Indian 11 गैबीनगर। Dhanesh 11 मीट SSS देन 40+ ओल्डी गोल्डी क्रिकेट बर्फानी बाबा टेमगर एंड कृष्णा इंटरप्राइजेस कारवली। जय दुर्गा स्पोर्ट मीट यूनाइटेड स्पोर्ट्स इन सिटी क्रिकेट। जैलीज स्पोर्ट तलोली मीट जय हनुमान स्पोर्ट कोनी एंड महेंद्र स्पोर्ट मीट शिवास स्पोर्ट। That's the tomorrow matches, 9 matches tomorrow. Two openers on the ground, Karish Matre and Shahid Khan. Karish Matre and Shahid Khan, these two are the openers. As far as Bali Trophy concerned, Shahid Khan in previous Bali, his highest fours, king of fours in previous Bali Trophy. So two openers on the ground, Karish Matre, the captain, wall of Bhadwar with Shahid Khan. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Game on. By Decock of Bhiwandi Majid Popre, let's play. Jitesh opened the bowling attack. Cool breeze running over the ground. First ball. Karesh this time soft hand drive. Nice looking stroke. Confident push. And with the stroke through for one. Karish Matre off the mark with single, one for no wicket. Now Shahid Khan on strike. Jitesh. Shahid Khan done outstanding job in commentary, but first time played in Bali Trophy 2019. And here we watch Jitesh turn from VIP end, goes past us, here he go. Goes to Shahid, tacking on the onside with the short back leaf. Deep square leg is there, Karesh wanting a second. Fielder is trembling there and enough time Shahid gets to. Shahid Khan off the mark with couple and his score is 3 for no wicket. Jitesh turn right arm over the wicket, goes to Shahid, swings beautifully, stroke indeed, and ball is racing all the way to the boundary for a glorious six. What a shot, look like the stroke of Mike Hussey. Look at that, there is a Siddesh Patil magic box. No, ball is just missing the magic box. But what a shot in style of Mike Hussey. Look at that, beautifully played, tremendous power over the magic box. So
So Shahid Khan was up to it, and this is the great start from Dinesh Chaudhary FM team, Sona Devi Temgar, 9 without loss. It's going to be Jitesh facing him, Shahid Khan. Goes to Shahid, this time lovely looking cover drive, flashy cover drive, lower full toss delivery, straight to extra cover, but with the stroke batsman through for one. 1-2 total now, 10 for no wicket. Jitesh facing him, Karish Matre, wall of Bhadwar. This time tried to sweep, lucky for him not gets ball, fine delivery, missy in the air. Long way shuffling there, Mazhar Khan. The climate is changed now. Cool breeze, heavy cool breeze running over the ground. The bright floodlight, and here goes Jitesh. Both this time tucking on the onside, and with the stroke batsman through for one, ball is travelling wide of mid on. That marks end of the first over, 11 for no wicket. Good start, I think, from Sona Devi. Mazhar, what do you think? Bilkul Bhabhe sir, bahut badhiya start is waqt dono ballebazon ne diya hai Sona Devi Temgar ko. खास करके शाहिद खान ने जो सिक्सर लगाया था वो तो बहुत ही बेहतरीन रहा था, और शाहिद खान का तो इस ग्राउंड पर और बाली ट्रॉफी में बहुत बढ़िया रिकॉर्ड से मैक्सिमम 4 का जो अवार्ड्स है उनको 2 बार मिला है, पहले बाली ट्रॉफी 2016 में और बाली ट्रॉफी 2018 में उनको ये अवार्ड मिला था। और अगर हम करिश मात्रे की बात करें तो शॉट ऑफ द टूर्नामेंट जो पिछले साल का रहा था वो करिश मात्रे के नाम गया था। यस, नो डाउट एट ऑल, व्हाट अ शॉट ही प्लेड इन प्रीवियस बाली ट्रॉफी इन स्टाइल ऑफ एमएस धोनी इनटू द स्टैंड फॉर 6। इज गोइंग टू बी कस्तुक ब्रॉट इनटू द अटैक फ्रॉम हजी समद सेट स्टैंड एंड फेसिंग हिम करिश मात्रे हु इज ऑन 2। This time try to hook speech batsman, this wicket keeper racing all the way to the boundary, and 4 by signal from umpire Shakil Koti. बहुत ज़्यादा सफल हो गए थे वहाँ पर करिश मात्रे, ऑन साइड में खेलना चाहते थे इस गेंद को, लेकिन गेंद जो रही बल्लेबाज और विकेट कीपर दोनों को चकमा देते हुए नॉन स्टॉप बाउंड्री के बाहर जाती हुई 4 रन के लिए। So 4 bonus run to Sona Devi, score was up to 15. Goes to Karesh, this time lapped away in style of Steve Smith, and his over the backward square leg for 6. Look at that, in style of Steve Smith, Australian captain. Yes, ball is right on the magic box, Devanand Thale magic box. बिल्कुल वहाँ पर मैजिक बॉक्स में गेंद चले गई है, देवानंद थले मैजिक बॉक्स में। दिस इज द 5000 रुपीज शॉट प्लेड बाय करिश मात्रे, द कैप्टन ऑफ सोना देवी टेमगर, द वॉल ऑफ भादवर। So he scored bouncing to 21 without loss. This is the attacking start from Sona Devi Temgar, one of the big name, ranking on 5 number position, won the Pimple Nair Cup Sarpanch. Kastu, Basu Karesh, fine delivery, wide yorker, this seam outside the off stump. Dinesh Kukse on number 1, Mahendra on number 2, Poinier on number 3, Yutika on number 4, Maratha and Sona Devi number 5, and Nana on number 6. This time another similar stroke. We wait for umpire signal.
first bounce crossed the square leg boundary for four. Pretty strong zone of Koresh. You can see they are played very easily. Lap stroke, one bounce cross the backward square leg boundary for four. Score moves up to 25. Kastub. Ball this time is over the infield. Terrific shot. Magnificent hit. Typical power play shot. Taking his chances and taken the aerial route over the mid off all the way to the wide-ish long off fence for four. Look at that. Helicopter stroke. Beautifully played. Beautiful execution. Couple of bounces cross the wide-ish long off boundary for four. Kastub. Ball this time, another beautiful stroke. No chance to the extra cover. Bullet shot, four runs. And Koresh Mhatre is the seventh batsman in Bali Trophy who made four hat-trick. Look at that, firmly driven past the extra cover for four. That marks the end of the tours, end of the mandatory power play quota. 33 without loss. Dover ki samapti 33 run bina kisi wicket ke. Bademan Ali ke captain ne kaha tha ke 50 ke andar rokenge aur do over mein 33 run bane. Shahid Khan 9 pe khel rahe hain aur Koresh ne bana rakhe hain 20 run. एक चार रन भाई क्या है गेंदबाजी में देखना है कोई तब्दीली हुई या नहीं. पावर प्ले खत्म हो गया है मैंडेटरी. अब लाजमी पावर प्ले खत्म होने के बाद फील्डिंग को खोल दिया गया है. गेंदबाजी में हिमांशु को बुलाया गया है. शाहिद खान सामना करेंगे. नौ पे बल्लेबाजी कर रहे हैं. हिमांशु अपने सामने ही पटक दिया वहां पर वाइट. एक रन से 34 पे पहुंचा है स्कोर सोना देवी टीमगर का. बिना किसी विकेट के टॉस हार के पहले बल्लेबाजी करती हुई हिमांशु. फिर से पटका अपने सामने हुक करना चाहते थे शाहिद खान. फिर से वाइट. ऐसा लग रहा है कि उनके हाथों से गेंद छूट रही है. भाभी सर अभी ये नहीं समझ में आ रहा कि इसमें गेंदबाजी की गलती है या फिर शाहिद खान की कि जिस तरह की गेंदबाजी हो रही उसका फायदा नहीं उठा पा रहे शाहिद खान. मारने की कोशिश जरूर कर रहे थे. फिर से उसी तरह की गेंद. फिर से वाइट. शाहिद खान भी सोच रहे हैं कि इस तरह की गेंद स्टंप्स में क्यों नहीं आ रही. भावेश सर अगर बैट के साथ वैसे भी दूसरी चीजें पकड़ने में काफी मशहूर हैं. फिर से आप ट्रैकर लेकिन बल्ले के अंदर लगी डीप फाइन लेग पे गई. सैंतीस पे पहुंचा है स्कोर. बीस पे बल्लेबाजी कर रहे हैं करेश मात्रे और दस रन बना रखे हैं शाहिद खान ने. हिमांशु
इस मरतबा इनको फोर्स किया लॉन्ग ऑन के ऊपर 6 रन। गजब की टाइमिंग, इस तरह की जो क्लाइमेट्स रहते हैं या जो कंडीशन रहती है, इतना आसानी शॉट नहीं रहता है कि बैट्समैन बैकफुट पे चले जाए और फोर्स करे। नहीं, मैं तो एक ही चीज़ कहूँगा भावे सर, के करिश मात्र को पता था कि इसी तरह की गेंद आएगी, क्योंकि पिछली जो 3 गेंदे रही थी वो भी इसी तरह की रही थी। पहले से तैयार थे करिश मात्रे ये शॉट खेलने के लिए। 26 पे करिश मात्रे, 43 पे स्कोर सोना देवी का, 10 गेंदों में 26 रन कप्तान। फिर से सीधा फोर्स किया है लॉन्ग अप पे, सुंदर टाइमिंग, जाजीबुल नजर स्ट्रोक, क्या बल्लेबाजी कर रहे हैं, बॉटम एंड का कितना अच्छा इस्तेमाल कर रहे हैं। ये देखिए, इस तरह के शॉट्स आंखों में जज्ब हो जाते हैं। छोटी गेंद थी, बैकफुट पे गए, गेंद के लाइन से अपने आप को अलग किया, फोर्स किया गेंद को लॉन्ग ऑफ पे, 6 रन। 32 पे 32 पे करिश मात्रे, इस मरतबा टॉप एज और ए भी जाएंगी विकटों के पीछे। दूर से खिलाड़ी अब पहुंचे, 2 रन बना लिए, हालांकि करिश मात्रे ने कोशिश की थी सिक्सर लगाने की। 34 पे पहुंचे करिश मात्रे और 51 रन हो चुका है स्कोर, जबकि तीसरा ओवर पूरा भी नहीं हुआ है। बाली ट्रॉफी में अब तक सबसे ज्यादा 113 रन बने राइट आर्म ओवर द विकेट। इस मरतबा तान दिया आसमान में, खिलाड़ी उसके नीचे नहीं पहुंच पाए, वहां पर 2 रन बना लिए बैट्समैन ने। 53 पे पहुंचा स्कोर, 36 पे बल्लेबाजी कर रहे हैं करिश मात्रे। अब तक इस सीजन में 16 अर्धशतक लगे और बाली ट्रॉफी में 2 अर्धशतक लगे। मरतबा जोरदार अपील की थी वहां पर, 3 ओवर की समाप्ति, कुल रन है 53 बिना किसी विकेट के। कल ठीक 12:15 बजे दोनों टीमों को रिपोर्ट करना है, पाइनियर स्पोर्ट्स और जेबी स्पोर्ट्स सरोली पाड़ा। सिटी क्रिकेट का ये 15वां इवेंट आप देख रहे हैं। अब तक धनेश कुक से 8 कप की विजेता टीम है, 1 की ज्वाइंट विजेता है और 2 की रनर्स है। नंबर 1 पे रैंक कर रही है, 2 नंबर पे महिंद्रा स्पोर्ट्स है, 1 की विजेता है, 1 की ज्वाइंट विजेता है और 5 की रनर्स है। उसके बाद 3 नंबर पे पायनियर है, 1 की विजेता और 2 की रनर्स। बैटिंग पावर प्ले लिया गया है। उसके बाद युति का है, 1 की रनर्स है, 1 की विजेता है। 4 नंबर पे, 5 नंबर पे सोना देवी जो खेल रही है, 1 की विजेता टीम है और मराठा पंजाब 1 की विजेता है। 6 नंबर पे नाना स्पोर्ट्स है, 1 की रनर्स टीम है। इस सीजन की ये मैच, ये विक्ट्री टैली है जितेश। इस मरतबा लेग स्टंप को छोड़ती हुई गेंद वाइड, श्याम चौधरी बल्लेबाजी को आना बाकी है। इस सीजन में अर्धशतक भी लगाया है और 2 मरतबा बेस्ट बैट्समैन है, 2 मरतबा धनेश के जयेश पाटिल हैं और 2 मरतबा बिलाल शेख हैं, किंग ऑफ पीवंडी क्रिकेट महिंद्रा के। अच्छी गेंद, छोटी बैकलिफ से पुश किया केवल कवस में 1 रन। अगर हम मैन ऑफ द सीरीज की बात करें तो 3 मरतबा सूरज केने युतिका के, 2 मरतबा भविष पवार धनेश कुकसे के और 2 मरतबा गैसुद्दीन शेख महिंद्रा के। अगर बेस्ट बॉलर की बात करें तो 3 मरतबा ओसामा पायनियर के, 3 मरतबा भविष पवार धनेश के और 2 मरतबा विवेक शेलार हैं धनेश के। इस मरतबा ऑन द राइज खेला है, इनफील्ड के ऊपर से गेंद जा रही है लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ, नहीं रोक पाए और गेंद 4 रनों के लिए बाहर। पिछले बाली ट्रॉफी में भी करिश मात्रे ने बहुत खूबसूरत अर्धशतक लगाया था वकी स्पोर्ट मापोली के सामने। ये देखिए
बॉटम एंड का बहुत अच्छा इस्तेमाल करते हैं। 59 पे पहुंचा है स्कोर, चौथे ओवर का खेल चलता हुआ। अगर 40 पे बल्लेबाजी कर रहे हैं करेश मात्रे, मैन ऑफ द सीरीज की अगर हम बात करते तो सबसे पहला मैन ऑफ द सीरीज पाइनियर के जुल्फिकार को मिला था इस सीजन में। फुल टॉस गेंद, स्विंग कर दिया गेंद को, फिर निशाना मैजिक बॉक्स का था लेकिन गेंद नीचे लगती हुई। 6 रन, 46 पे पहुंचे करेश मात्रे। इस सीजन में सबसे तेज अर्धशतक दानिश काजी ने मराठा पंजाब के लगाया, पहले ही फ्रंट फुट को आगे किया था। अगर करेश मात्रे अर्धशतक लगाते हैं तो सीजन का 17वां और बाली ट्रॉफी का 3रा। ओ बहुत खूबसूरत झाड़ू स्ट्रोक, स्वीप किया, फील्डर मौजूद है डीप में, सिर्फ 1 रन। कमाल की बल्लेबाजी कर रहे वॉल ऑफ भादवड़, भादवड़ की दीवार करेश मात्रे। 66 रन हो चुके हैं, ओवर नंबर 4 चल रहा है। शाहिद खान अभी भी 10 रनों पर है। इस मरतबा टर्न कर दिया छोटी बैकलिप से ऑन साइड में 1 रन के लिए। स्ट्राइक फिर से दे दिया उन्होंने करेश मात्रे को। इस सीजन का हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर वैभव पाटिल के नाम है, युतिका के 76 रनों की बारी एसके ट्रॉफी सापे में खेली। तेज अर्धशतक दानिश काजी के नाम है, 11 गेंदों में जिसमें कोई सिंगल नहीं, डबल नहीं, चौका नहीं, सिर्फ सिक्सर। इस मरतबा बल्ले के अंदर लगी, पीछे की ओर सरक रही है, गेंद बाउंड्री के बाहर और करेश मात्रे का अर्धशतक। बाली ट्रॉफी का 3रा अर्धशतक लगाते हुए करेश मात्रे, बेहतरीन बल्लेबाजी। कितने गेंदों में अर्धशतक जमाया, 18 गेंदों में 51 रन बनाए करेश मात्रे ने, जबकि बाली ट्रॉफी का इंडिविजुअल स्कोर 52। आप ये सबसे बड़ी पार्टनरशिप बाली ट्रॉफी की बन चुकी है, कुल मिलाकर कितने रन बने? 68 रनों की पार्टनरशिप का रिकॉर्ड टूट चुका है, 71 रन बने। ओवरऑल अगर इस सीजन की पार्टनरशिप के रिकॉर्ड की तरफ मैं जाता हूं तो एकता ट्रॉफी में बनाई थी नंदन पाटिल और आतिश पाटिल ने 94 रनों की, 94। इस सीजन के पूरा अगर ट्रॉफी की तरफ हम जाते तो बेस्ट बॉलिंग फिगर है चैलेंज के केतन घरत के नाम, 2 ओवर 19 रन और 6 विकेट। समय में कॉपरेट करना है, 4 ओवर 71 रन। अब तक 5 गोल्डन सिक्स लगे हैं बाली ट्रॉफी में, 1 लगाए जीएम के मुकेश ने लगाया था, लेकिन सीजन में 5 गोल्डन सिक्स लगे हैं और 3 गोल्डन बाउंड्री लगी। इस मरतबा हुक कर दिया है और गेंद 6 रनों के लिए। शाहिद खान लगातार बैकवर्ड ऑफ द स्क्वायर बल्लेबाजी कर रहे हैं। फिर से हुक किया है लेकिन इस मरतबा एलिवेशन सही है और गेंद स्क्वायर लेग के ऊपर, 6 रन। 2 गेंदों में 2 सिक्सर लगा चुके हैं शाहिद खान। तिरासी रन, लूटमार मचा रखी है दोनों बल्लेबाजों ने।
इस मरतबा पुल और पावरफुल छह रन सिक्सर की हैट्रिक शाहिद खान ने आखिरकार लगाई दी। और सबसे बड़ी बात है कि हमारी कोएनकर पूजा सिंह देखती रहेगी कि कोई आउट होके क्यों नहीं आ रहा अब तक। सही कह रहे हैं सिद्दीक जी। ऑफिस टाइम के बाहर अच्छी गेंद। शाहिद खान अब कितने पे खेल रहे हैं? इस मरतबा स्वीप करना चाहते थे ऑफ स्टंप के बहुत बार से। 11 गेंदों में 30 रन बना के खेल रहे हैं शाहिद खान। 18 गेंदों में 51 रन पे खेल रहे हैं करेश। कुल स्कोर है 89। एक और आसमानी टोला स्लॉग स्वीप, ये सीधा जमीर पटेल डगआउट में गिर गया है। सही कहा था बड़ेमान अली के कैप्टन ने कि 50 के अंदर रोकेंगे, लेकिन ये तो नहीं कहा था उन्होंने कि कितने ओवर में। नहीं भावे सर, उन्होंने ये नहीं कहा था कि कौन से प्लेयर को 50 रन रोकेंगे, क्या शाहिद खान को या करिश मात्रे को। चलने लगा आपका दिमाग भी। इस वक्त नूरुल्ला मोमिन, कलाम खान, सुफियान सादिक पूरा ग्रुप मैच को देख रहा है। आप सभी का इस्तकबाल है। सभी ने अल्ताफ बाली को दिल से मुबारकबाद दी है, पायनियर स्पोर्ट्स को भी। पंचानवे रनों की पार्टनरशिप हुई है पिछले बाली ट्रॉफी में। 102 की पार्टनरशिप शाहिद खान और आयमश बलेरे के बीच में थी। बिल्कुल, और इस वक्त करिश मात्रे और शाहिद खान के बीच ये देखिए वेंकटपति राजू की तरह आए। आए भी और गए भी। हुक किया स्टैंड में 6 रन। 57 पे करेश मात्रे और कुल स्कोर 101। अंपायर बिलाज जादो बॉल बॉक्स के साथ जाते हुए मैदान में। रोलेक्स बॉल बॉक्स रन। शाहिद खान खेल रहे 36 रनों पर। 57 पे करेश मात्रे। आगे खाई पीछे कुआं, ये भी जाएंगी बाहर। ये कहां गई? 6 रन। देखिए बड़ेमान अली की इतने सपोर्टर्स आए, वो काफी एंजॉय कर रहे अपने गेंदबाजों का। अभी अभी किसी ने ऊपर से कहा गेंदबाज को कि आप बिना घर पे बोले आए थे। एक सौ सात रन हो चुके हैं। सिक्सर के हैट्रिक पे आ गए हैं करेश मात्रे। कितने पे बल्लेबाजी कर रहे हैं? 63 रन।
इस सीजन का जो हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर है वो एसके सापे ट्रॉफी, संतोष सुतार ने जो ट्रॉफी की थी और नैनेश्वर मागे ने, उसमें बनाया था 76 रन। अब तक 11 सिक्सर लगे जबकि बाली में ही रिकॉर्ड है एक मैच में किसी सिक्सर का। ये भी बार इन्होंने भी बना ली सिक्सर की हैट्रिक। राजू बोगा तो ऐसे रिलैक्स में है मानो वो सोच रहे हैं कि मार मार के सामने वाले कितने मारेंगे। ये देखिए, इसे कहते गेंदबाजी का जुलूस निकाल देना। मरतबा बहुत तेज शॉट खेला, एक रन बना। 70 पे करेश मात्रे, शाहिद खान 36 पर। इस मरतबा फ्लिक कर दिया गेंद को मैदान के बाहर, 6 रन। कहीं दर्शक अगर अभी टेलीविजन टेलीकास्ट से जुड़े हो वो ऐसा ना समझे कि हाईलाइट नहीं बल्कि ये लाइव मैच आप देख रहे हैं। 120 रन। कितनी गेंदें बची है? पराग हम्पायर और स्टंप्स के बीच में से आते हुए भारत के वेंकटपति राजू इस तरह की गेंदबाजी करते थे। इस मरतबा वाइड गेंद, एक रन स्कोर में और बढ़ता हुआ 121 रन। अच्छी गेंद की और कुल मिलाकर इस सीजन का जो 127 था वो रिकॉर्ड तो नहीं टूटा लेकिन बाली का सर्वाधिक टोटल बनाया, 121 रन बनाए। करेश मात्रे 70 रनों पे नॉट आउट आए और 42 पे नॉट आउट आए शाहिद खान। और सिद्दीक जी, पांचवे दिन का सबसे, मतलब आज तक का पहले दिन से पांचवे दिन तक का सबसे बेस्ट मैच रहा है ये। हाँ पूजा, पूजा जी दोनों को पूछिए तो सही क्या अभी रात में क्या खाया था? करेश जी और यस शाहिद जी आप जुड़ते हुए मेरे साथ, मैं सबसे पहले ना करेश जी से पूछना चाहूंगी। मैंने सुना है आपकी सगाई हो गई है, उसके बाद से आप ज्यादा अच्छा आज कुछ खेले और इतने छक्के लगा रहे, मतलब ये क्या वो फियांसे के मिलने की खुशी में इतने छक्के लगाए जा रहे हैं? सगाई हुआ ना अभी तक, 20 तारीख को है। मुझे इनविटेशन है? हाँ मिलेगा। तो मतलब अभी हुई नहीं है उससे, अभी से इतना एक्साइटमेंट तो कहीं ऐसा ना हो कि ये जो अभी 120 पार्टनरशिप में हुए हैं तब कितना होगा? देखेंगे देखेंगे, देखते हैं। बस इस तरह का गेम ना खेलिए कि सामने वाली टीम को आप कुछ बोलने का भी मौका ना दें। शाहिद जी आप कमेंट्री बॉक्स में वहाँ पे जो पूरे दिन सबको बोलते रहते हैं कि आपने इस तरीके से खेला, इस तरीके से खेला, अभी यहाँ पर आपको कैसे खेल के लग रहा है? वैसे मैं बहुत शौक हूँ, आप बोलते भी बहुत ज़्यादा हैं उसी हिसाब से बल्ले को भी उड़ाते हैं। पहले तो मैं शुक्रिया करता हूँ अल्लाह का कि बहुत अच्छी बैटिंग है माशाल्लाह, बाली ट्रॉफी में हर बार अच्छी बैटिंग होती है और मेरे पार्टनर ने भी बहुत ज़बरदस्त बैटिंग की, बॉलिंग बहुत ईजी थी इसलिए अच्छा खेलने को ज़रा मज़ा भी आ रहा था। और यहाँ पर मेन ये जो मैच है ये मैच मेन नहीं है, आगे के जो पड़ाव है हमारे को काफ़ी कर्ज और काफ़ी संघर्ष करने हैं, तो हमको ये बाली ट्रॉफी जीतना है, ये बैटिंग हमारे लिए इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है जितने आगे के मैचेस। थैंक यू सो मच। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो अंदाज अपना अपना के सलमान और आमिर खान ने क्या अपने ही मगन होके कोई मैच खेल रहे थे। थैंक यू सो मच, ओवर टू कमेंट्री बॉक्स। थैंक यू पूजा। ये देखिए सब टावर खड़े, ग्राफिक बताए जा रहे हैं, कोई नरीमन पॉइंट का टावर है तो कोई टावर
गिरगाम चौपाटी का है। ये टीम नमूदार होती हुई एलईडी स्क्रीन से है और पहले इनिशियल ओवर में माइक्रोफोन पे आ रहे हैं मजहर खान। मजहर मैं आपको सॉरी कहूंगा क्योंकि 6 के 6 ओवर इतना मजा आ रहा था कमेंट्री करने और इतने अच्छे गेंदबाज भी लाए थे कि मैं भी चाह रहा था कि 6 ओवर पूरे मैं करूं। कभी कभी मजहर खान ऐसा होता है कि जाम दुश्मन का पी लिया हंसकर, जब्त ऐसा मेरे खुलूस में था और जिसमें नारे मेरे खिलाफ लगे मैं भी शामिल उसी जुलूस में था। और सिद्दीक जी मैं हमारे व्यूअर्स का बहुत ज्यादा थैंक यू बोलना चाहूंगी कि दोपहर से जब से ये मैच चालू होता है तब से वो लोग बने रहते हैं हमारे साथ यूट्यूब के जरिए और लाइव टीवी पे देखते रहते हैं। और अभी का मैच जो है, मैं जितने भी लोग अगर थोड़ा भी मिस कर रहे हैं तो मैं चाहूंगी कि बिल्कुल भी ना मिस करें, बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। यस, बहुत ही एक्साइटिंग गेम होने वाला है और देखते हैं कि किस तरीके से ओपोनेंट टीम आज चेस करती है इस टीम को। धन्यवाद पूजा। तो आइए मजहर खान, मैं आपको आवाज देना चाहूंगा कि पड़ो को खोल, जमाना उड़ान देखता है, जमीन से बैठ के क्या आसमान देखता है, और दिया है हुस्न तो इस हुस्न की हिफाजत कर, संभल के चल तुझे सारा जहान देखता है, गरीब हो या हो कोई शहजादी, जो इश्क करता है वो कब खानदान देखता है। बिल्कुल, और जो इश्क करता है वो कहा उम्र देखता है। सोना देवी टीमकर आपको फील्ड सजानी है, करिश मात्रे फील्ड सजानी है आपको। तो दोनों ओपनर बल्लेबाज इस वक्त पहुंच चुके हैं, फील्ड सजानी है करिश मात्रे, शाहिद खान, राजीव भोगा, राहुल श्याम चौधरी, सुभाष ठाकरे। तो दोनों ओपनर बल्लेबाज इस वक्त पपिया और सागर। बरमन अली स्पोर्ट्स की जानिब से इस वक्त दोनों बल्लेबाज देखना, अब ये जो दोनों बल्लेबाज आए के शाहिद खान और करिश मात्रे को यहाँ पर जवाब देते आए या नहीं। और पहला ओवर लेकर आएंगे राजू बोगा।
तीन ओवर में कि यहाँ से ब्रह्मन अली के बल्लेबाज बड़े हिट की तरफ जाएंगे या फिर इसी तरह की गेंदबाजी करेंगे सोना देवी टेमगर के बल्लेबाज, ये सब कुछ बताएंगे सिद्दीक बाबे सर। शुक्रिया मजहर खान। देखने वाली बात है कि 121 का लक्ष्य है 122 का, ऊपर के जो 22 रन है वो कितने ओवर में बनते हैं, तीन ओवर में 13 दो विकेट समय में कॉपरेट करे सोना देवी टेमगर के कैप्टन। देखना है गेंदबाजी को किसको बुलाया गया है, जय को बुलाया गया है, जय विजय आज सभी सोना देवी टेमगर की तरफ नजर आ रही है। पहली गेंद बैकफुट पे गए, पंच किया बहुत ही खूबसूरती के साथ, डीप में खिलाड़ी मौजूद, एक रन। ये दोनों बैट्समैन जिस तरह खेल रहे हैं, 14 पे पहुंचा स्कोर दो विकेटों के नुकसान पे। देर रात ही आप मुकाबला देख रहे हैं, और इस गेंद को खेल दिया उन्होंने, ये देखिए कमाल का शॉट लेकिन ऊपर गिर गया वहां पर, एक मारा सॉलिड मारा, इसको उछलता हुआ पहुंचा इस वक्त 20 रन पे। नियाल काजी हमसे जुड़ते हुए आपका इस्तकबाल है। ये देखिए बहुत खूबसूरती के साथ कनेक्ट किया था बल्ले के बीचों बीच, जय। गेंद को मोड़ दिया वहां पर एक रन के लिए, 21 पे पहुंचा स्कोर। वाइट का इशारा अंपायर का, 22 रन दो विकेटों के नुकसान पे, 22 फॉर द लॉस ऑफ टू विकेट्स। स्टांस अजीबो गरीब है बैट्समैन का, कट करने की कोशिश, बल्ले के नीचे से गेंद निकलती हुई विकेट कीपर के पास। फिर से वाइड गेंद, इस मरतबा ऑन द राइज खेला हुआ में फील्डर नहीं पहुंच पाए वहां पर, बैकअप किया जाकर श्याम चौधरी ने, दो रन बनाए तीसरे के लिए जा रहे हैं लेकिन बच गए वहां पर। छब्बीस पे पहुंचा स्कोर दो विकेटों के नुकसान पे, 26 फॉर द लॉस ऑफ टू विकेट्स। जय हाजी समरसेट स्टैंड से मुड़ते हुए इस मरतबा लॉफ कर दिया है, गेंद को आसमान में तान दिया है, फील्डर ने कोशिश बढ़िया की वहां पर, इस बीच बैट्समैन ने
एक रन लिया है। बढ़िया सेव किया। स्कोर है 27 रन। गेंदबाजी को आए करिश मात्रे। बहती गंगा में आप हाथ धोने की कोशिश। समय में से 8 मिनट बचे हैं आपके। बैटिंग पावर प्ले लिया गया है। करेश मात्रे आपको पता चाहिए कि 30 मिनट का कैलकुलेटेड टाइम दिया गया है। स्विच हिट करने की कोशिश, बहुत खतरनाक बाउंसर थी नेस्टी। अंपायर का कोई इशारा नहीं, बल्ले से टकराने भर के बाद गेंद गई थी। 28 रन। पहला मैच जब जीता था तो बहुत जश्न मनाया था। यही कारण था कि देर रात उनके काफी सपोर्टर्स टीम के साथ आए थे। फ्लाइट दिया था, अच्छा ड्राइव, फॉलो थ्रू में अच्छी फील्डिंग। धीरे धीरे ऑलराउंडर की भूमिका बढ़ती भी टेनिस क्रिकेट में। स्मर्तबा रूम बना के बहुत खूबसूरती के साथ पंच किया था फील्डर मौजूद केतन। शाहिद खान थे डीप एक्स्ट्रा कवर में। एक रन स्कोर में बढ़ता हुआ 29 रन। फिर से लेग ब्रेक, फिर से गेंद शाहिद खान के पास जाती हुई। थोड़ा सा थ्रम्बल किया, दो रन पूरे किए बैट्समैन ने। 31 रन दो विकेटों के नुकसान पे। 31 फॉर द लॉस ऑफ टू विकेट्स। इस मरतबा गेंद पीछे की ओर सरक गई व्हाइट के। 5 रन। 36 पे पहुंचा स्कोर। फटकी हुई गेंद, बहुत ही खूबसूरत एक हुक स्ट्रोक और गेंद जा रही है डीप स्क्वायर लेग के बाउंड्री के बाहर। 6 रन। बहुत जल्दी गेंद की लेंथ को पहचान लिया था, अपने आप को गेंद के पीछे लाए, बहुत ही खूबसूरती के साथ हुक शॉट खेला। ये देखिए, बहुत जल्दी अपने आप को गेंद की लाइन से अलग कर दिया था। एक और करारा ड्राइव शाहिद खान के लिए। मौका नहीं लेकिन रोका बहुत अच्छा है। 2 रन बचाए अपने टीम के लिए। 45 रन दो विकेटों के नुकसान पे। कप्तान ने जिस तरह से कहा था 50, ये 50 जरूर बनेंगे। ये हमारे आरपी अध्यक्ष और हमारे स्पॉन्सर मैजिक बॉक्स के अनवर निर्वाण साहब, अल्ताफ बाली, शाहिद पापा, तंजीम गोरेकर, नियाल काजी, हारिस,
वाइट के साथ शुरुआत करते हुए श्याम चौधरी हाजी समरसेट स्टैंड की तरफ से गेंदबाजी कर रहे हैं। इस मरतबा बहुत ही खूबसूरती के साथ निकाल दिया है, लगातार अच्छी फील्डिंग कर रहे हैं। शाहिद खान डीप में, ज्यादा बाहर कर बैठे श्याम चौधरी। अच्छी गेंद, अंधाधुंध बल्ला चला दिया गेंद विकेट कीपर के पास। कितनी गेंदें बची मैच खत्म होने में? चार गेंदें बची। समर्थबाद तेज गेंद हिट, विकेट आउट हो गए बैट्समैन। अच्छा वहां पे दाद दी जा रही है। ये देखिए नए बैट्समैन देवन पतली गली से आ गए हैं। लेफ्ट आर्म राउंड विकेट, बल्ले के अंदर लगी अपील मां पर, देखना एम्पायर सहमत नहीं। साउंड जरूर था वहां पर, देखना है दोनों अंपायर एक दूसरे से सलाह कर रहे हैं। क्या गेंद बल्ले को लगी थी या फिर बल्ला पीछे से टकराया था, यहां से कहना बहुत मुश्किल है। देखना है अंपायर क्या निर्णय देते अपनी जगह पर जाकर। यस आउट, बल्ले के अंदर लगकर गेंद विकेट कीपर के पास गई थी। ये देखिए देवेन, यस बहुत मोटा सिरा लेकर, क्योंकि गेंद का जो मोमेंट था वो बदल गया था। जब बल्ले को गेंद छूती है तो उसका जो मोमेंट है उसकी जो साइड है वो बदल जाती है। अब नए बैट्समैन नमूदार होते हुए कल्पेश एलईडी स्क्रीन से। श्याम चौधरी अब हैट्रिक पर, साइड आर्म गेंद की थी, ड्राइव किया मिड ऑन पे, एक रन। उन 50 रन में एक गेंद बाकी, अगर एक रन बनता है तो 50 रन हो जाएंगे। इसके साथ ही 50 रन पूरे इस मैच को जीत लिया है सोना देवी टेमगढ़ ने। कॉन्ग्रेचुलेशन दिनेश चौधरी, कॉन्ग्रेचुलेशन कैप्टन करेश मात्रे एंड सोना देवी टेमगढ़। हार्ड लक, हार्ड लक, हार्ड लक बड़े मनाली। आइए दोस्तों
प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ हम आपको लिए चलते हैं। सबसे पहले कैच ऑफ द मैच, और कैच ऑफ द मैच खिलाड़ी है सोना देवी टेमगढ़ के जय। कैच ऑफ द मैच जय। जय आपको आना है तुरंत ही। कैच ऑफ द मैच जय। थोड़ा तेज आना है जय। महबूब गौरी, गौरी फॉर्म सेंटर स्पॉन्सर, ये तकिया आपको देने जा रहे हैं नियाल काजी, और मॉडर्न टैलेंट कंप्यूटर डिस्काउंट वाउचर दे रहे हैं कैश। थैंक यू, आप जा सकते हैं। शॉट ऑफ द मैच स्पॉन्सर बाय वराटी सुपर बाजार, खिलाड़ी हैं शाहिद खान। शाहिद खान आपको तुरंत ही आना है सोना देवी के। मैं आरपीआई प्रेसिडेंट अनवर निर्भान साहब आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, वराइटी का ये वराइटी नमूना शाहिद खान को देना है। बाली सुपर फोर 5 छक्के लगाए, टीम के कैप्टन करेश मात्रे। करेश मात्रे, करेश मात्रे आपको तुरंत आना है। बाली सुपर फोर 5 छक्के लगाए। करेश प्लीज कम फॉरवर्ड। मोहसिन निर्माण साहब से रिक्वेस्ट है कि रोलेक्स मेडिकेयर का ये बैग देना है। विकी जनियानी जी से रिक्वेस्ट है कि आपको लापास बोटिक का ये टी शर्ट देना है। मैंने मैंने कॉन्ग्रेचुलेशन। बाली सुपर सिक्स 7 6 लगाए, वो भी हैं करेश मात्रे। शाहिद पापा से रिक्वेस्ट है कि आपको तारिक रईस स्पॉन्सर रिस्ट वॉच देना है। तंजीम गोरेकर से रिक्वेस्ट है कि मोहम्मद फकी, फकी बुटीक का ये शर्ट देना है। उमर से रिक्वेस्ट है कि आपको सिद्ध कला डीलर्स परेश भानुशाली का ये वाउचर देना है। बाली मैन ऑफ द मैच स्पॉन्सर बाय शोराब खान, और वो भी हैं करेश मात्रे। 70 रन नट आउट बनाए 4। समीर अंसारी से रिक्वेस्ट है कि आपको ये गिफ्ट हैम्पर देना है करेश मात्रे को। हारिस से रिक्वेस्ट है कि आपको गिफ्ट हैम्पर देना है। ये सारे इनामात शोराब खान उर्फ राजा भैया। आफरीदी से रिक्वेस्ट है कि आपको गिफ्ट हैम्पर देना है। समीर से रिक्वेस्ट है कि आपको ये गिफ्ट हैम्पर देना है। सिल्वर कॉइन हम देने जा रहे हैं रोलेक्स मेडिकेयर का मोहसिन निर्भान के हाथों से। अशोक गरत जेडपी मेंबर का फ्रूट बास्केट देंगे। अनवर निर्भान साहब आरपी अध्यक्ष, और ट्रॉफी को एक्रेलिक 2 8 पल्लन भाई के इस ट्रॉफी को देने जा रहे हैं शाहिद पापा। मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन करेश। तो दोस्तों आज का शेड्यूल बाली ट्रॉफी का यही होता है ख़त्म। इंशाल्लाह कल ठीक 12 बजे हम आपकी खिदमत में। सॉरी, बहुत से इनामत बाकी हैं, कैश प्राइज बाकी हैं। आइए ₹15,000 हम करेश शाहिद खान के, 20,000 हम दे रहे हैं। तो दोस्तों बाली ट्रॉफी का शेड्यूल आज का यही होता है खत्म।